दोस्तों डॉक्टर साहब गैस भगा रहे हैं। एसिडिटी गजब गजब का ट्रीटमेंट दोस्तों। देखिए थोड़ा सामने के साथ बेट आपका ऊपर है। डॉक्टर साहब के लिए कमेंट जरूर करें। इधर सही है, इधर सही है, बेस्ट परफॉर्मेंस और ये थोड़ा पेन है। एकदम रिलैक्स, गुड वर्क, एक लंबा सांस लें, बेटर वर्क, छोड़ना है, एक्सीलेंट वर्क। बस रिलैक्स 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 डॉक्टर साहब के लिए रिलैक्स। देखिए एडजस्टमेंट करते हैं। ओह